मैं आपको सुनाता हूँ। मैंने बताए वो तन्हा क्यों है, वो जो अपना था वो और किसी का क्यों है। बताओ जगजीत सिंह। यही दुनिया है तो फिर ऐसी दुनिया क्यों है। वाह, यही होता है तो आखिर यही होता क्यों है? क्यों है? क्यों है। एक जरा हाथ बढ़ा दे सारी कैसे याद है? तो पकड़ ले दामन खत में समा जा हाथ मिलाओ। तुम्हारी धड़कन इतनी फुरकत है तो फिर फासला इतना क्यों है? गला मिलाओ, गला क्यों है? ब्यूटीफुल। इसमें बहुत सारी पर्दा नशीनों के नाम है। मुश्किल मालूम नहीं है कहाँ मंजिल, प्यार हुआ इकरार हुआ, प्यार से फिर क्यों डरता है दिल। वो जो उसका एम्बलम है ना, राजपूत नरगिस से बहुत प्यार कर रहे हैं।